मुझे वजह तो बताओ, तुम शक्तिशाली क्यों बनना चाहते हो? अगर मैं शक्तिशाली नहीं बना तो मैं अपने डैड की दवाएं बिल्कुल भी नहीं ला पाऊंगा। हाकू जी, तुम्हारे पिता ने फांसी लगा ली जब उन्होंने सुना कि तुम फिर पकड़े गए हो। वो दुनिया छोड़ गए। अगर मैं अपने पिता के लिए मर भी जाता तो मुझे खुशी होती।